इंडिया में सबसे ज्यादा पॉपुलर है, जी हाँ दोस्तों, आपको पता ही है, शेयर मार्केट। लेकिन उससे भी ज्यादा पॉपुलर है जनरल प्रैक्टिशनर के पास आने वाले दो में से एक पेशेंट जिनको कफ एंड कोल्ड होता है। जी हाँ दोस्तों, कफ एंड कोल्ड विंटर की सीजन में ये बहुत ही ज्यादा होता है, लेकिन नॉर्मल सीजन में भी ये जो कफ एंड कोल्ड बहुत ही ज्यादा फ्रीक्वेंट देखा जाता है। अगर आप भी कफ एंड कोल्ड की जो समस्या है उससे परेशान हो चुके हो, कई सारी टेबलेट सिरप का इस्तेमाल करने के बावजूद भी अगर आपको रिजल्ट नहीं मिल पा रहा है, तो आपको इस्तेमाल करना है डाबर हनी रस की मधुवानी। जी हाँ दोस्तों, उसमें मिलाए गए जो हर्ब्स है वो आपकी कफ एंड कोल्ड की जो समस्या है उसको जड़ से खत्म करता है। ये जो डाबर हनी रस मधुवानी है उसके कंटेंट्स क्या रहते हैं आज हम बात करने वाले हैं। सारे उसके बेनिफिट्स क्या है, उसको कैसे सही तरीके से कंज्यूम करना है, एवं डाबर हनी रस मधुवानी के बारे में आपके कुछ बेहतरीन सवाल। अगर आप ये वीडियो यानी कि डाबर हनी रस मधुवानी का ये बेहतरीन वीडियो पहली बार देख रहे हो, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही साथ बगल में दिए नोटिफिकेशन बेल को भी क्लिक कर दीजिए ताकि आने वाली हर कोई वीडियो आपको मिस ना करे। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल योर फार्मा फ्रेंड में। मैं हूं आपका दोस्त देवांश सोलंकी। लेट्स लर्न द न्यू थिंग्स। क्या आपका परफॉर्मेंस बहुत ही ज्यादा वीक है, क्या आप अपने हम सफर के साथ ठीक तरीके से परफॉर्म नहीं कर पाते, तो आप इस्तेमाल कर सकते हो जंडू अश्वगंधा गोल्ड प्लस। जी हाँ दोस्तों, उसके बारे में हमने ऑलरेडी एक बेहतरीन वीडियो बना दिया है जिसकी लिंक मैंने यहाँ पे पोस्ट कर दी है, तो आप वहां पे जाकर जंडू अश्वगंधा गोल्ड प्लस के बारे में संपूर्ण जानकारी हासिल कर सकते हो। डाबर हनी रस मधुवानी में कौन से घटक मिलाए जाते हैं, जिसमें सीतोपलादी चूर्ण, शर्करा, मधु, वंशलोचन, इलायची, सिन्नामन। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आपको स्क्रीन के ऊपर उसकी मात्रा के साथ दिख रहा होगा। अब ये जो सारे घटक है वो आपकी बॉडी में कैसे बेनिफिट करते हैं उसके बारे में थोड़ा सा डिटेल में जानते हैं। सबसे पहला है प्रिवेंट ऑफ शॉर्ट थ्रोट, यानी कि आपके जो गले में खराश आपको महसूस हो रही है वो धीरे धीरे कम हो जाती है, जिसकी वजह से आप पानी नहीं निकल पाते हो। साथ ही आप जो खाना निकलते हो तभी भी आपको जलन महसूस है, दिक्कत महसूस होती है। ये सारे सिम्टम्स है उसमें आपको राहत मिल जाती है सब। उसके बाद है दूसरा, आपके जो कफ की दिक्कत है, यानी कि आपको बार बार बलगम बाहर नहीं निकल रहा है, आपको बहुत ही ज्यादा खांसी आ रही है, उसको भी ये धीरे धीरे कम कर देता है और आपकी जो रेस्पिरेटरी हेल्थ है उसको और ज्यादा बेहतर करता है, यानी कि आपकी प्रमोट रेस्पिरेटरी हेल्थ। उसके बाद है आपके जो कोल्ड के सिम्टम्स रहते हैं, यानी कि आपको नाक से बहुत ही ज्यादा पानी बहता है, आपको डिस्कम्फर्ट महसूस होता है, बेचैनी जैसा महसूस होता है, ये जो सारी दिक्कत है वो धीरे धीरे कम हो जाती है। आपकी जो ओरल हेल्थ रहती है उसको भी और ज्यादा बेहतर बना देता है। ये जो डाबर हनी रस मधुवानी है वो सारी एज के लिए बहुत ही ज्यादा सूटेबल माना जाता है। जी हाँ दोस्तों, एडल्ट भी ले सकते हैं, बच्चे भी इसका सेवन कर सकते हैं, लेकिन उसका जो डोजेज रहता है वो वेरी करता है। अब हम जानते हैं डाबर हनी रस मधुवानी के डोजेज के बारे में। अगर कोई पर्सन की उम्र 8 साल से 15 साल है, यानी कि बच्चे की उम्र, तो ऐसी कंडीशन में उसको 5 ग्राम दिया जाता है, और 15 साल से अबव जो एडल्ट रहते हैं उन लोगों के लिए 10 ग्राम दिन में 2 से 3 बार का सेवन रिकमेंडेशन किया जाता है। ये जो हनी रस मधुवानी है इसमें कोई भी टाइप के साइड इफेक्ट देखे नहीं जाते, क्योंकि ये टोटली आयुर्वेदिक प्रोप्राइटरी मेडिसिन है। क्या आप ओवरवेट एवं ओबेज हो, क्या आपका वजन जो है वो कम ही नहीं हो रहा है, तो घबराइए मत, क्योंकि वजन कम करने के लिए ऑर्लिस्टेट टैबलेट, जी हाँ दोस्तों, ऑर्लिस्टेट कैप्सूल जो है वो अभी फिलहाल मार्केट में आ चुकी है। ये साइंटिफिक दवाई है जो आपकी बॉडी में जो फैट जम गया है उसको धीरे धीरे कम करती है। उसके बारे में ऑलरेडी एक वीडियो लाइव है जिसकी लिंक मैंने यहाँ पे पोस्ट कर दी है, तो वहां पे जाके ऑर्लिस्टेट जो कैप्सूल है उसके बारे में आप संपूर्ण जानकारी हासिल कर सकते हो। अब हम जानते हैं डाबर हनी रस मधुवानी जो है उसके बारे में आपके कुछ सवाल। जी हाँ दोस्तों, उसमें सबसे पहला है, क्या डाबर हनी रस मधुवानी जो है वो प्रेगनेंसी के दौरान ले सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, ये प्रेगनेंसी के दौरान बहुत ही ज्यादा सेफ एंड इफेक्टिव माना जाता है। इसमें किसी भी टाइप के साइड इफेक्ट देखे नहीं जाते हैं, तो प्रेगनेंसी के दौरान भी आप कंज्यूम कर सकते हो। दूसरा क्वेश्चन है, क्या डाबर हनी रस मधुवानी लंबे समय तक सेवन करना उचित है। जी हाँ दोस्तों, अगर आपको कफ की बहुत ही ज्यादा परसिस्टेंट कफ की दिक्कत है या लॉन्ग टर्म आपको कफ होता ही रहता है, तो आप इसका सेवन कर सकते हो। इसमें आपको कोई भी दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ता है। लेकिन अगर आपका जो कफ है वो 15 दिन या 1 महीने तक भी चलता रहता है और आप ये जो डाबर हनी रस मधुवानी उसका इतने लंबे समय तक आपको सेवन नहीं करना है, अपने जो जनरल प्रैक्टिशनर रहता है उसको तुरंत ही आप कंसल्ट कर सकते हो। उसके बाद तीसरा क्वेश्चन है, डाबर हनी रस मधुवानी जो उसके फायदे क्या रहते हैं। सबसे पहला, ये आपके कफ एंड कोल्ड के जो सिम्टम्स है उसको रिलीव करेगी। जो आपको चेस्ट में कंजेशन, यानी कि कफ जो जम गया है, बलगम जो जम गया है वो बाहर नहीं निकल रहा है, उसको बाहर निकाल देता है। रेस्पिरेटरी जो ट्रैक रहता है उसको रिलीफ करता है। जी हाँ दोस्तों, जो आपको बेचैनी महसूस होती है वो नहीं होती है और आप बहुत ही ज्यादा कंफर्ट महसूस करते हो, यानी कि आपकी जो रेस्पिरेटरी ट्रैक है उसको और ज्यादा हेल्दी बना देता है। तो ये थी जानकारी डाबर हनी रस मधुवानी के बारे में। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें अपने फ्रेंड्स एवं फैमिली मेंबर के साथ, और कमेंट करके हमें बताएं कि आप कौन सी प्रोडक्ट एवं डिशेज के बारे में जानना चाहते हो। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और दवाइयों का सेवन करने से पहले उसका सही डोज जान लें। धन्यवाद।